फाइनली टैटू पेन्स यूज करके टैटू बनाएंगे। शॉपकीपर ने 1 रुपए नहीं कम किए, 260 लिखा है उतने का ही दिया। ये वाली पैकेजिंग मुझे बिल्कुल नहीं पसंद है, साथ में स्टेंसिल भी दिया है। वाह, ये तो यूं ही मिट गई। मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि ग्लिटर पेन्स को थोड़ा सा फैंसी लुक देके टैटू पेन नाम दे दिया गया है। चलो परमानेंट मार्कर भी यूज करेंगे। तो मैं कर रही हूँ कैलीग्राफी टैटू, मतलब अपना नाम लिख रही हूँ। दीदी तो मेरा नाम क्यों नहीं लिख रही? ओ फोल छोटी, मेरा हाथ है तो अपना ही नाम लिखूंगी ना। एंड बिकॉज मैंने पहना है ब्लू टॉप, इसलिए मैं यूज कर रही हूँ ब्लू टैटू पेन। दीदी